आजिर ए भिडियोटी होउची गला बा छातीरू किपरि कफ काढ़िबा। आ गोटे होउची किपरि कफ जेमती तैयारी न हुए। आपण खाउचंती पिउचंती किंतु ता सत्वे शरीर दुर्बल लगुची। ता माने किछिटा परिमाण रे निश्चय कफ बा जहा कहते म्यूकस आपण शरीर रे आस्ते आस्ते तैयारी हेबा को आरंभ होईची। तेणु आपण को दुर्बल लगुची। से जो कफ तैयारी होची ता छाती रे रही जाउची, बाहरी पारु नाही, छाती रे जमा होई रहउची एवं आस्ते आस्ते ता मध्य गाढ़ा हो जाए, गांठ भलिया पड़ी जाए, जोटा कि बाहरीबाटा कष्ट हो जाए। आमे आज यही कलर थेरापी बा सीड थेरापी बा मैग्नेट थेरापी रे देखिबा किपरि ए कफ आम छाती रु ए पॉइंट द्वारा बा कलर लगे किपरि भल करिबा। काश बा गलारे जेतले कफ बा म्यूकस अटकी थाए बेले बेले सुखी जाए। छाती रे कफटा थिले देखिबे जेमति घड़घड़ शब्द हुए, गोटे माने बहुत अणनिश्वासी भले लगे। आपण चली पारु नथिबे, बहुत कष्ट हुए, राति रे सोई पारंते नाही, ताले कफ छाती रे हेई थाए। बहुत दिन धरी कफ जेतले रही जाए, कफ बाहरु थाए किंतु टिके टिके बाहरे पुणी बाहरे नाही, ता आस्ते आस्ते रही रही से मध्य दुर्गंधयुक्त होता है, जोटा कि कफ गुड़ाक गंधाए। तेणु ए कफ को किपरि आमे ए साधारणतः ये शीत दिन रे जतले सीजन चेंज टाइम रे हमर त कफ तैयारी जाए आ भी खाद्य आमे खाऊ था किंतु सेतरो कफ जो तैयारी हुए तामे जानि पारु ना। देखिबा केमिति आजी ए कलर थेरापी रे बा मैग्नेट थेरापी रे कफ किपरि शरीर रु बाहरी जीव। कफ होची हमर दुई प्रकार होई थाए। ताहा होची गोटे कफ तैयारी हुए, काश हुए, बेले बेले काश हुए नहीं किंतु ताहा बाहरे नहीं, बाहरे नहीं किंतु आ गोटे जोटा दुर्गंध कफ हुए से काश सहित टिके टिके बाहरे किंतु दुर्गंधयुक्त होता है। ता छड़ा आ गोटे होची जोटा कि कफ किपरि तैयारी हेबो नाही। कफ तो तैयारी हो जाउची, केमिति तैयारी हेबो नाही तार मध्य उपाय देखंतु। चलंतु देखिबा एई प्रस्तुत वीडियो रे हमर ए गला बा छाती रु कफ किपरि बाहर करिबा। ए देखंतु आजिर ए प्रस्तुत वीडियो रे देखिबा ए हाथ रे हमर स्वास्थ्य अछि। ए सुजोग थेरापी द्वारा कलर थेरापी रे आमे हमर ट्रीटमेंट करिबा। देखंतु गोटे फास्ट पॉइंट देखौची ए दुई अंगुठी मझी रे मिडिल फिंगर रिंग फिंगर मझी रे देखंतु एटी गोटे स्ट्रेट गोटे गारेटे टानिबे, जोटा कि मझी रे रहउची पॉइंट पापुली रे एमती मेथी मंजी रे जोटा हमर घरे सब रहिची। ता छड़ा ए मैग्नेट टोनिफिकेशन सिडेशन मैग्नेट जोटा कि कलर मैग्नेट छोट छोट अति छोट छोट देखो घरे बसी अल्प कम खर्च रे बिना मेडिसिन ने ना बिना पेन ने ना साइड इफेक्ट अच्छे आपण घरे बसी निजर ट्रीटमेंट करंतु। ए मटर गोलमरीच आहरी द्वारा ए कलर थेरापी स्केच पेन जोटा कि पिला बैग मान पड़ी थाए आपण यहाँ द्वारा ट्रीटमेंट करेंगे। फास्ट देखंतु ए जो पॉइंट मु दउची दी अंगुठी मझिरे CV5 एठी लगेबे आपण ब्लैक कलर। आपणकर काश होउतबो किंतु कफ भी आसु नथुबो, कफ बाहरिया को कष्ट होउतबो आ कफटी दुर्गंधयुक्त होइतिबो। आपण एही परि भाबरे CV5 रे जदि ब्लैक कलर लगेबे देखिबे आपणकर ए जो समस्याटी समाधान हेबो। ता छड़ा आउ गोटे पॉइंट दउची
कफ तैयारी होची बाहरी पारु नाही छाती रे जमा होकर रहता है जोटा कि आमर घड़घड़ शब्द हुए आपण जानिथिबे ता भीषण कष्ट मध्य हुए कारण कफटा बाहरी पारे नाही छाती रु एठी गोटे देखंतु पॉइंट ST40 जोटा कि आम एठी लगेबा रेड कलर देखंतु केते सुंदर साधारण खर्चरे आम किपरि आमर शरीर भल रखिपारिबा एठी लगेबे आपण रेड कलर जोटा कि छाती रु आपणकर कफ बाहर करिवो आउ गोटे पॉइंट होची देखंतु ए नख तळकु जस्ट एटा होची रहूची पॉइंट आमर थम आड़ को देखंतु मन रखंतु भल भाव रे थम आड़ को रहइबो ए पॉइंट LI6 सेठी मध्य लगेबा आमे सेही रेड कलर आ द्वारा आपणकर जो कफ तैयारी होची शरीर रे ताहा आस्ते आस्ते तैयारी हेब नाही जोटाक आपणको बहुत शरीर दुर्बल लागबनी भल रहिबो आपण पिला लगे पारे छोट पिला बुढ़ा पर्यंत समस्त ये ट्रिटमेंट करि परिबे घरे बसी आपण एहीपरि भाव लगातु एवं दुई हाथ रे जो पॉइंट सब देखुची आपण दुई हाथ रे लगे पारिबे एटी गोटे हाथ देखि दोची आपण एहीपरि भाव रे दुई हाथ लगे आपण शरीर को सुस्थ रखंतु परिवार मध्य सुस्थ रहू एवं समस्ते सुस्थ रे रुहंतु थैंक यू Please like, share and subscribe.